इस बदलते मौसम में आए दिन सर्दी, जुकाम, खांसी से जुड़ी समस्याओं का सामना करना आम बात है और हम इन्हीं छोटी छोटी चीजों को नजरअंदाज कर देते हैं जो कि भविष्य में चलकर एक गंभीर रूप ले लेता है। मार्क आयुर्वेदा लेकर आया है मार्क ऑफ सिरप, जो आपको खांसी और लंग्स से जुड़ी समस्याओं से राहत देता है। इसके अतिरिक्त मार्क ऑफ सिरप अस्थमा, ब्रोंकाइटिस जैसी बीमारियों में भी लाभदायक है। मार्क ऑफ सिरप सीने में जमी बलगम को साफ करके जकड़न से मुक्त करता है और लंग्स को बेहतर बनाता है। आप इसे हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.markcure.com से ऑर्डर कर सकते हैं या फिर हमारे टोल फ्री नंबर पर कॉल करके भी ऑर्डर कर सकते हैं।